हेलो गाइस, आज हम लोग सीखेंगे मैसेज का सिंबल कैसे लाएं शॉर्टकट के थ्रू इन एमएस वर्ड में। तो चलिए, मैसेज के लिए मैं हम लोग को 270 प्लस एल प्लस एक्स करने से मैसेज का सिंबल आ जाता है, जैसे कि आप देख सकते हैं। और एयरप्लेन मोड के लिए हमें सिंपली 270 प्लस एल प्लस एक्स करने से फ्लाइट मोड का सिंबल आ चुका है। एयरप्लेन मोड भी बोलते हैं उसे। थैंक यू।